हेलो दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैं आपका स्वागत करता हूं। दोस्तों, इस वीडियो में मैं आपको कफगो सिरप के विषय में बताऊंगा, जो गले के खांसी और कफ और सर्दी जुकाम के लिए सिरप है। तो दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैं आपको गले की सूजन, खराश और दर्द के लिए एक सिरप के विषय में बताऊंगा, जो आप इस वीडियो में देख रहे हैं। दोस्तों, मौसम बदलते ही गले में खराश होना आम बात है। सामान्य शब्दों में गले में खराश गले का संक्रमण है। आमतौर पर गले का संक्रमण वायरस या बैक्टीरिया के कारण होता है, लेकिन ज्यादा गले की खराश वायरस के कारण होता है। यह कुछ समय बाद अपने आप ठीक हो जाता है, लेकिन यह जितने दिन रहता है काफी तकलीफ देता है। इसके लक्षणों में गर्दन में सूजन होना, गले में दर्द होना, निगलने में कठिनाई होना, पेट में दर्द होना आदि समस्याएं होती हैं। तो इससे ही संबंधित यह वीडियो मैं आपके लिए बना रहा हूं, तो इस वीडियो पर आप लास्ट तक बने रहें। तो दोस्तों, यह कफगो सिरप किन कारणों में आपको यूज करना चाहिए, आइए इसके विषय में बात कर लेते हैं। तो दोस्तों, ये कफगो सिरप जो है, यह आप गले में कफ का जमा होना और खांसी का समस्या होना और सर्दी जुकाम का होना और सीने में जकड़न होना, ऐसी कोई समस्या होती है तो आप इस सिरप का प्रयोग कर सकते हैं। तो दोस्तों, अब हम इसके जो कंपोजिशन है उसके विषय में बात कर लेते हैं। यह किन औषधियों से मिलकर बनाया गया है। तो दोस्तों, ये आप देख रहे हैं इस बॉक्स पे ब्रोमैक्सिन, HCl, गफेनेंसिन और क्लोरोफेनेरामिन मेल्टेड सिरप, यह कंपोजिशन से मिलकर बना हुआ यह सिरप है। देखिए, ब्रोमैक्सिन हाइड्रोक्लोराइड 4 mg और गफेनेंसिन 50 mg और क्लोरोफेनेरामिन मेल्टेड 2 mg, इसी से मिलकर यह बना हुआ एक सिरप है, जो बहुत ही अच्छी कंपोजिशन से मिलकर बना हुआ यह सिरप है। तो दोस्तों, अब आते हैं इसके कुछ साइड इफेक्ट के विषय में भी चर्चा कर लेते हैं। तो दोस्तों, यह कफगो सिरप के कुछ साइड इफेक्ट है भी और नहीं भी है, लेकिन दोस्तों ऐसी कोई साइड इफेक्ट आपको दिखती है जो आपके खांसी से संबंधित न हो और वह दूसरी हो, तो इस सिरप को आप प्रयोग करना आप बंद कर दें और अपने डॉक्टर से सलाह लें। दोस्तों, जैसे बार बार उल्टी का होना, पेट में दर्द का होना और आपके शरीर पे लाल लाल चकत्तों का पड़ना, ऐसी कोई समस्या आपको दिखती है तो आप यह सिरप का प्रयोग तुरंत बंद कर दें। तो दोस्तों, अब आइए हम कफगो सिरप हमारे शरीर में किस प्रकार कार्य करता है, इसके विषय में भी चर्चा कर लेते हैं। तो कफगो सिरप हमारे शरीर में प्रवेश करने के बाद इसके जो कंपोजिशन है, यह कफ को छांटने के लिए कार्य करता है। कफ को छांट के वह मल और मूत्र के रूप में बाहर निकालता है और हमारे कफ के द्वारा भी बाहर निकाल देता है। यह इसका कार्य है। तो दोस्तों, अब आते हैं हम इसके यूजेस कुछ सावधानियों पर भी चर्चा कर लेते हैं। तो इसके सावधानियां दोस्तों यह है कि आपको यह अल्कोहल के साथ का नहीं प्रयोग करना है। और दोस्तों, जो गर्भवती महिलाएं हैं उनको प्रयोग करने के लिए आपको डॉक्टर से संपर्क अवश्य करना है। तो दोस्तों, अब आते हैं इसके डोजेस के विषय में भी चर्चा कर लेते हैं। इसके डोजेस क्या हैं, इनको कैसे प्रयोग करना चाहिए। इसके डोजेस ये हैं दोस्तों, ये जो इसके ऊपर कैप लगा हुआ है, यह 5 ml का कैप है। इस 5 ml के कैप से जो 12 साल प्लस बच्चे हैं, 12 साल प्लस जो एडल्ट लोग हैं, उन्हें इस ढक्कन से 2 ढक्कन सुबह, दोपहर, शाम 3 टाइम लेना है। दोस्तों, ये बात आपको याद रहे कि इसको खाना और पानी पीने के बाद ही लेना है। मतलब इस सिरप को पीने के बाद आपको पानी का प्रयोग नहीं करना है। इस सिरप को पीने के बाद आप पानी इसलिए नहीं प्रयोग करना है क्योंकि पानी आप जब पी लेते हैं तो इस सिरप का असर खत्म हो जाता है, इसलिए आपको ये सिरप पीने के बाद आपको पानी नहीं पीना है। तो ये 2 ढक्कन सुबह, दोपहर, शाम 3 टाइम 12 साल से जो ज्यादा लोग हैं उनको पीना है। और वहीं जो बच्चा छोटा होता है, जो 8 साल, 6 साल, 7 साल, 8 साल का होता है, उसको इस ढक्कन से 1 ढक्कन सुबह, दोपहर, शाम 3 टाइम देना होता है। तो दोस्तों, यह थी हमारी जानकारी कफगो सिरप के बारे में। तो जो ये कफगो सिरप है, यह टर्क कंपनी की बनाई हुई एक मेडिसिन है, जो अच्छी कंपनी है। यह जेनरिक डिवीजन में आता है और यह कंपनी जो है ज्यादा से ज्यादा जेनरिक दवा बनाती है। दोस्तों, यह जो प्रोडक्ट है, यह छोटे डॉक्टर और बड़े डॉक्टर दोनों लोग प्रेफर करते हैं और काफी अच्छी चलती है। और दोस्तों, अगर आपको यह वीडियो पसंद आया है तो लाइक जरूर करें और आगे की सारी अपडेट पाने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। धन्यवाद।